the areas. We are going to discuss about areas related to circles. We are going to discuss about the areas related to circles. So this is our new topic of discussion. I will start with the introduction part. So this is the introduction part. So the introduction is in the part of the introduction, but we have studied about so far. We have studied about the perimeter and area of this rectangle, and it's about this square. Okay, so you know about this, and then you know about the area of the parallelogram. So this is like this. So you can find this approximate diagram of this parallelogram. So you can find the area of the parallelogram, and then triangles, you can find the area of the triangle. So far this is what you have studied. I'm talking about you know about the area of the triangle also. So area of the circle also, you have studied in the lower classes the area of the circle. So you know about the area and the perimeter of these diagrams. So this is a rectangle. I mean some A, B, C and D. So this is also this some diagram A, B, C, D. This is A, B, C, D. You can find the area of such diagrams. And this is some circle with center O and with some radius. So this is what it is known to you. इसका एरिया निकालना, पेरीमीटर निकालना, वो आप अच्छी तरीके से जानते हैं. तो अब हम क्या करेंगे? This is the question. But we are going to discuss now. So this is the question for us to discuss about. So for that sake, you have to go with me to the next page, and I will share the image with you. So this is the image. With the help of this image, I am going to start this topic. See, we can find the area and the perimeter of this wheel. Select this wheel. So this is what circular shape of this wheel is. We can find the perimeter of this and the area of this for this section also. You can find the area of this shape. You can find the area and the perimeter of this washer, this cake, and this plate, this triangular shape, and a circular shape, this plate. So this is a rectangular shape, this wheel, barrow, and this is the rectangular part. This is also a rectangular part. We can find the areas, and this is circular part. So इसका जो महत्व है वो बहुत ज़्यादा है. देखिए अभी आप रेक्टेंगल का एरिया, जैसे रेक्टेंगुलर पार्ट, ये सब रेक्टेंगुलर पार्ट, सर्कुलर पार्ट का एरियाज आप निकाल सकते हैं. तो सवाल ये है कि फिर हम इस टॉपिक में नया क्या करने वाले हैं. अब हम इस टॉपिक में नया ये करेंगे, हम सेक्टर्स का एरिया और सेगमेंट का एरिया निकालना सीखेंगे. सो ये हमने आपके साथ डिस्कस किया है कि माइनर सेक्टर क्या होता है और मेजर सेक्टर क्या होता है. तो ये जो आपको स्काई ब्लूइश पार्ट जो है आपको दिख रहा है, so this is what the minor sector is, and this part is the remaining part is the major sector. So here in this chapter we will find the area of the minor sector as well as that of the major sector. So this in from this circle this part is this colored part is the minor segment, and the remaining white part is the major segment. So this part is the major segment and this is the minor segment. And we have to find the area of this sector also. This is AOB. So these are the new things we are going to learn about. We will have the different problems from the nature, and with the help of these problems, we will understand how to solve these problems, area and the perimeter of such diagrams. So well, we extend our discussions to the next level. हम अगले level में हम आपके साथ चर्चा करते हैं. ये रहेगा आपका 12.2 सेक्शन टू डिस्कस अबाउट इट. इसके बारे में हम पढ़ते हैं, और ये देखिए 12.2 सेक्शन, पेरीमीटर एंड एरिया ऑफ ए सर्कल. दिस इज
perimeter. This is perimeter. Perimeter and area of a circle, and area of a circle, perimeter and area of a circle. So हम इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं कि जो perimeter है वो क्या चीज़ होती है. सबसे पहले उसके ऊपर हम बात करते हैं. देखिए for example ये आपके पास एक circle है और इस circle में आपको एक point choose करते हैं. Okay, so let this is the center of the circle. This center of the circle is O, and this is the radius of the circle. Okay, this is the radius of the circle. Now suppose करिए कि आप यहाँ से उसी A point के से चलना शुरू करते हैं और आप इस तरीके से आप इस जो bluish part है corner वाला part है यहाँ से आप चलते चलते जो है वो वापस फिर ए पॉइंट पर पहुँच जाते हैं. राइट. सो ये वाला जो पार्ट होगा ये जो डिस्टेंस आप कवर करेंगे इस बाउंड्री को कवर करने के लिए इसको हम बोलते हैं पेरीमीटर ऑफ द सर्कल. दिस इज़ कॉल्ड पेरीमीटर ऑफ द सर्कल. और यदि आपने पेरीमीटर निकालना तो उसके लिए हमें एक बहुत ज़रूरी रेशियो हमारे काम आएगी कि हम ऐसा करते हैं कि इसको हम इधर को एक्सटेंड कर देते हैं. यदि इफ आई विल एक्सटेंड इट टू दिस साइड सो क्या होगा कि ये डायमीटर हो जाएगा. सो ये भी रेडियस हुआ और ये भी रेडियस हुआ. सो डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी इज़ द डायमीटर ऑफ द सर्कल. सो दिस हियर डी इज़ इक्वल टू टू टाइम आर. दिस इज डी इज़ टू आर. सो हम ये जानते हैं कि जो रेशियो होती है सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल दैट इज़ पेरीमीटर ऑफ द सर्कल डिवाइड बाई द डायमीटर ऑफ द सर्कल ये हमेशा कॉन्स्टेंट आती है और ये पाई के बराबर होती है. तो यदि आप यहाँ से पेरीमीटर निकालना चाहते हैं तो ये आपके पास हो जाएगा पाई टाइम्स डी. सो हियर डी इज इक्वल टू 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 आर. सो यू कैन राइट पाई इनटू टू आर. सो द पेरीमीटर ऑफ द सर्कल इज दिस इज इक्वल टू टू पाई आर. इस तरीके से हम पेरीमीटर निकाल लेते हैं और ये आप अभी छोटी क्लासेस में पढ़ते आए हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है. हम देखते हैं कि जो पाई का वैल्यू है ये बड़े हमारे ऑनर की बात है. ये हिस्ट्री आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि जो आर्यभट्टा ने ये फ्रॉम बाय दिस इज इंडियन मैथमेटिशियन इंडियन दिस इज द मैटर ऑफ ऑनर इंडियन मैथमेटिशियन इंडियन मैथमेटिशियन आर्यभट्टा नेम्ड आर्यभट्टा named Aryabhatta Indian mathematician named Aryabhatta from AD 476 to 550 he has given the value of pi and this pi is the ratio of these two numbers. So this is 6 to 832 over 20,000. This is 20,000, and this value is found to be 3.1416. Okay, so but later on, अभी तो ये 4 decimal places तक ही इन्होंने calculate किया, but it's again the great honor for India is that Ramanujan. This is Ramanujan जिनका जीवन काल रहा 1887 से लेकर 1920 तक. उन्होंने एक अपनी आइडेंटिटी का इस्तेमाल करके इस पाई का जो वैल्यू है वो मिलियन ऑफ डेसिमल प्लेसेस तक निकाला. सो यूजिंग द आइडेंटिटी यूजिंग pi is has been calculated for the million of decimal places million decimal places tak jo pi ka value ko calculate kiya. Aur dusri baat hum iske bare mein ye bolna chahte hain jaise pi is a irrational number
And the decimal expansion is non-terminating. Its decimal expansion is कैसी होगी इसकी डेसिमल एक्सपेंशन? नॉन टर्मिनेटिंग, खत्म नहीं होगी, नॉन टर्मिनेटिंग एंड नॉन रिपीटिंग, और रिपीट भी नहीं होंगे. सो दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी ऑफ दिस कांस्टेंट पाई. सो नाउ वी विल गो अहेड टू फाइंड. ये पैरीमीटर की बात होगी, अब हम एरिया की बात करते हैं. सो एरिया ऑफ ए सर्कल, सो दिस इज व्हाट आई थिंक यू हैव स्टडीड इन द लोअर क्लासेस, एरिया ऑफ ए सर्कल. एक सर्कल का एरिया का जो फार्मूला है वो कैसे बनता है, तो आपको ये आइडिया होना चाहिए कि हर जो फार्मूला होता है उसका अपना एक फिजिकल मीनिंग होता है, और उस फिजिकल मीनिंग को समझते हुए ही हमने फार्मूला को ड्राइव करना है. तो ज़रा हम आपके साथ एक इमेज शेयर करते हैं, और इस इमेज की हेल्प से हम आपको इस कंसेप्ट को सिखाने की कोशिश करते हैं. ये देखिए, यदि हमने एरिया ऑफ द सर्कल को समझना है तो सबसे पहले आप इसके ऊपर ध्यान लगाइए कि ये रहा वो आपका सर्कल वाला पार्ट, ये सर्कुलर पार्ट है, और इसको आप ये जो सर्कुलर पार्ट है सो दिस इज द सर्कल आई एम टॉकिंग अबाउट. इस सर्कुलर पार्ट में ये वाला जो पार्ट है वो पेरीमीटर है, किनारे वाला जो ब्लूइश पार्ट मैंने अभी किया है, और इसके जो ये छोटे छोटे स्पॉक्स बनाए हैं जो ट्रायंगुलर शेप हैं वो 16 हैं. हम क्या करते हैं कि इन स्पॉक्स को अरेंज कर देते हैं. देखिए, जो पहला ये जो ट्रायंगुलर पार्ट है, फर्स्ट ट्रायंगुलर पार्ट कुछ इस तरीके से अरेंज कर दिया गया. जो फर्स्ट ट्रायंगुलर पार्ट है उसको ऐसे अरेंज किया, तो जो सेकंड ट्रायंगुलर पार्ट है वो इसका ऑपोजिट हमने इसको बना दिया, और ये रेक्टेंगुलर के शेप का हो जाएगा. हमने पढ़ा है कि जिसका जो साइड की बाउंड्री है, दिस पार्ट इज, इसका जो लेंथ होगा वो 2π रेडियस हो जाएगा. सो दिस पार्ट इज 2πr. सो इसमें आप देखिए कि जो ऑड नंबर्ड है वो अपर पार्ट में है, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 and 15. सो हाफ पार्ट ऑफ दिस एंड 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 and 16. सो हाफ पार्ट इज इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. और आप यहाँ देखें गौर से कि आप ध्यान दें तो आपको ये चीज़ बड़ी आराम से समझ आ जाएगी कि हम यहाँ से चलें और इस पॉइंट तक जाएं तो ये रेडियस है, यहाँ से चलें यहाँ तक जाएं तो ये रेडियस है. आप इस बात को समझ रहे हैं? इसका मतलब ये हुआ कि जैसे हमने ये फिफ्थ पार्ट के लिए यहाँ किया है, तो इसकी साइड यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेडियस है. सो दिस मीन्स दिस साइड इज ऑल्सो द रेडियस पार्ट, ये रेडियस वाला पार्ट हो जाएगा. तो इसको हम यहाँ लिख सकते हैं कि ये वाला पार्ट तो हुआ रेडियस वाला पार्ट, और ये वाला पार्ट हुआ, ये जो लेंथ होगी आप सामने देख सकते हैं कि यदि सारा ये 2πr है तो आपका जो पार्ट है यहाँ से लेके यहाँ तक, एक एंड से लेके दूसरे एंड तक, ये रहेगा पाई आर के बराबर. बिकॉज ये आधा सर्कल, हाफ पार्ट ऑफ द सर्कल है. आप यहाँ गौर से देखें तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि ये कोई एक रेक्टेंगल की शेप का हो गया. कोई मान लो ए बी, दिस पार्ट इज सी एंड दिस इज डी. सो इट्स नियरली ए रेक्टेंगल. ये रेक्टेंगल की शेप का है, और यदि ये रेक्टेंगल की शेप का है तो इसका जो एरिया होगा, द एरिया क्या होना चाहिए, हम ऐसा लिखते हैं. देखिए, अब इसमें हमारे पास है जो लेंथ है, जो लेंथ ऑफ दिस रेक्टेंगल इज पाई आर, ओके, एंड द ब्रेथ इज, ये वाला जो पार्ट होगा, ये जो आर होगा, ये क्या हो जाएगा, दिस ब्रेथ इज आर. सो नाउ द एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगल इज लेंथ इनटू ब्रेथ, लेंथ इनटू ब्रेथ. सो लेंथ इज इक्वल टू
pi r, and breadth is also r. So this is equal to pi r square, right? So this is the way to find the area of the circle. So आज आपको पता चला कि क्यों हम area of the circle को जो है pi r square लिखते हैं, right? So in further questions, we will try to solve the to solve such problems associated with the circle, sectors and the segments as well. तो इन फार्मूलों का हम वहाँ इस्तेमाल करेंगे. हम अब हम चलते हैं examples की ओर. Example number one, this is very interesting for us to do, to go through this example. We will learn beautiful things from this example. So this is the question. So ये रहा सवाल, और इस सवाल से हम चीज़ें कुछ सीखने की कोशिश करेंगे. आपको आंसर निकालने के ऊपर नहीं जाना है, आपको सिर्फ मेथड लर्न करना है कि हम किस तरीके से बड़ी आसानी से सवाल का जवाब निकाल लेते हैं. आप ध्यान देना, आपने सबसे पहले हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे. ये एग्जांपल नंबर वन है, इसमें से हमने सीखना है, फिर सीख के हमने एक्सरसाइज करना है. द कॉस्ट ऑफ फेंसिंग अ सर्कुलर फील्ड, आपके पास एक सर्कुलर फील्ड है, ये देखिए सर्कल की तरह एक फील्ड है, देखिए इस तरीके का कोई सर्कुलर फील्ड है. आपने क्या करना है कि इसको फेंसिंग करनी है. फेंसिंग करने का मतलब हुआ कि आपको फेंसिंग करने का मतलब हुआ कि आपको इसके किनारे कोई बाड़ लगानी है. ये सर्कुलर ट्रैक हो गया, इसके किनारे आपको कोई बाड़ लगानी है, राइट. सो इसका कोई मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक कोई रेडियस हो जाएगा, राइट. सो दिस इज द रेडियस आर, एंड फिर इसका जो रेट है, रेट ऑफ फेंसिंग, ये बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है. रेट ऑफ फेंसिंग जो है ये है 24 रुपए लेगा वो एक मीटर पर फेंसिंग करने के. देखिए ये जो किनारा किनारा इसके ऊपर आपने बाड़ लगानी है, तो एक मीटर के 24 रुपए लगेंगे. दूसरी बात है, और जो टोटल खर्चा जो आएगा वो 5,280 रुपए आएगा. अब इस फील्ड को आपने जोतना भी है, हल चलाना है इसमें, और हल चलाने का जो रेट है वो है 0.50 पर मीटर स्क्वायर, राइट. बहुत सस्ता है. फाइंड द कॉस्ट ऑफ प्लॉइंग द फील्ड, और पाई को आपने 22/7 इस्तेमाल करना है. देखिए ये सवाल करने के लिए बहुत ज़्यादा आसान है. हमें कहाँ से सूचना मिलेगी और किस तरीके से हम इस सवाल को करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे रेट ऑफ फेंसिंग, सॉल्यूशन हम लिखते हैं, और आप देखेंगे कि सवाल खुद कहेगा कि मुझे ऐसे निकाल लीजिए. अच्छा, लेट P be the perimeter of, यह हम मान लेते हैं perimeter of the circular field. अब हमें पता नहीं है तो हम ऐसे लिख लेते हैं P meter be the perimeter of the circular field, number one. अब हम लिख देते हैं कि rate of fencing, ये बड़ी important चीज़ है, rate of fencing. और इसको समझना है आपने, इसका मतलब क्या हुआ. यदि आप इसको समझेंगे तो आप बड़ी आसानी से निकाल लेंगे. रेट ऑफ फेंसिंग, इसको समझिए आप, 24 रुपए लेगा एक मीटर पर लगाने के, ओके. अच्छा, अब यदि आपने टोटल कॉस्ट ऑफ फेंसिंग निकालनी है तो यहाँ लिखूंगा टोटल कॉस्ट ऑफ फेंसिंग, टोटल कॉस्ट ऑफ फेंसिंग. तो टोटल कॉस्ट ऑफ फेंसिंग कितनी है, आपको तो पी मीटर में लगानी है, इतना ही है ना आपका पेरीमीटर, तो हम इसको गुणा कर देते हैं. इसका आंसर जो है कॉस्ट का आंसर रुपीज़ में आना चाहिए. अब देखिए 24 रुपीज़ डिवाइडेड बाय एक मीटर को लगाने के 24 रुपए लगते हैं, आपके पास जगह कितनी है लगाने की, पी मीटर है, तो मीटर के साथ मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा 24 पी रुपीज़ लगेंगे. इसको ये बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ओके. इसको हम नंबर वन इक्वेशन मान लेते हैं, राइट. फिर है टोटल कॉस्ट ऑफ फेंसिंग, तो आपके पास गिवन है टोटल कॉस्ट ऑफ फेंसिंग, ये तो आपके पास गिवन है, वो तो उन्होंने कहा कि 5,280 रुपए लगते हैं. ये देखिए अब हम कह रहे हैं कि 24 पी रुपीज लगते हैं,
और लगाने वाले जिसने जेब से पैसे दिए हैं वो 5,280 रुपये बता रहा है। इसका मतलब दोनों सेम है मैथमेटिकली, तो आप इनकरेक्ट है नहीं। तो हमें लिख देंगे इक्वेशन 1 एंड 2, फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2। आप बराबर कर दीजिए दोनों इक्वेशंस को, 24p = 5280। और यहाँ से सीधा आप काट सकते हैं, ये आ जाएगा 24 × 48, 4×24 = 48। आपका जो पेरीमीटर है वो आ गया 220 मीटर, राइट? दिस इज 220 मीटर। बट फ्रॉम हेयर ऑन हम जानते हैं कि पेरीमीटर जो है, इफ़ यदि r इसकी रेडियस है, इफ़ r इज द रेडियस ऑफ सर्कुलर फील्ड, देन तो पेरीमीटर क्या हो जाना चाहिए? पेरीमीटर तो 2πr होगा, ये फार्मूला हमने अभी अभी पढ़ा। और ये पेरीमीटर दिया गया तो 220 मीटर है, ओके? इसका हम यहाँ इस्तेमाल कर लेते हैं। तो यहाँ से आप रेडियस निकाल सकते हैं, आप यहाँ लिख सकते हैं 2 × 22/7। ये बताया है कि आपको 22/7 इस्तेमाल करना है, इंटू रेडियस इज इक्वल टू 220। अब आपने ये ध्यान रखना है कि यदि यहाँ सारे साइन मल्टीप्लिकेशन के होते हैं, आप यहाँ डायरेक्ट कैंसिल कर सकते हैं, 22 से 22 यहाँ सीधे कैंसिल हो जाएंगे और ये बचेगा 10। सो यहाँ 2 और यहाँ 5, सो रेडियस इज इक्वल टू 5 × 7, दिस इज 35 और यूनिट चलेंगे मीटर, राइट? सो ये रेडियस का आपके पास जानकारी हो गई। अब यदि रेडियस की आपके पास जानकारी होगी तो हमें खेत का एरिया, क्योंकि हमें इसको जोतना भी है, एरिया ऑफ द फील्ड इज नाउ एरिया ऑफ द फील्ड, जो हमसे पूछा नहीं है, तो हमसे पूछा नहीं है कि आप एरिया निकालिए, हमसे पूछा खर्चा कितना आएगा, बट ही हैज आस्क्ड फाइंड द कॉस्ट ऑफ प्लॉइंग, तो हमें गुणा करने की ज़रूरत नहीं है। एरिया ऑफ द फील्ड ए जो होगा वो होगा πr², तो मैं यहाँ लिख दूँ 22/7 इंटू आर का वैल्यू पुट कर दीजिए, 35 × 35, ये आ जाएगा m², ओके? अब हमें रेट दिया है कि खर्चा कैसे होगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। रेट लिख दीजिए आप, रेट ऑफ प्लॉइंग, जोतने का जो रेट है वो आपको देने पड़ेंगे 50 पैसे, ठीक है, 1 m² में। सीधा लिखिए आप साफ साफ, टोटल कॉस्ट कितनी आएगी? अब टोटल कॉस्ट कितनी आएगी, वो रुपये में होनी चाहिए टोटल कॉस्ट, उसमें मीटर स्क्वायर नहीं होने चाहिए डिनोमिनेटर में, ये ध्यान रखिए। टोटल कॉस्ट कितनी आ जाएगी, हम यहाँ लिख देंगे 0.50/1 m² इंटू, ये देख लीजिए 22/7 इंटू 35 × 35, यहाँ मीटर स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दी, मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, अब आपका आंसर अपने आप रुपये में चला जाएगा, ये यहाँ रुपीज है, ओके? सो इसको मैं लिख सकता हूँ, इसको आप दशमलव को हटा देंगे तो यहाँ आ जाएगा by 100 × 22/7 × 35 × 35। सो यहाँ से आ जाएंगे आपके पास 2, और यहाँ से आ जाएंगे आपके पास 11, और यहाँ से आ जाएंगे आपके पास 5। नाउ 55 × 35 एंड दिस विल बिकम नाउ 1925 रुपीज़, ओके? सो दिस इज़ द फाइनल आंसर ऑफ द क्वेश्चन। आई थिंक बहुत इंटरेस्टिंग और सिंपल सवाल था, और आपने इसी तरीके से यूनिट्स का इस्तेमाल करके जब हम सवाल को सॉल्व करते हैं तो सवाल खुद आपको कहता है कि मैं जो ऐसे किया जाना चाहिए। थैंक यू वेरी मच।